1990 में। कितना तक पढ़े हो बबुआ? 3 तक। अच्छा बबुआ, थोड़ा चल के दिखावा। तनी कूदा फाना। का मांग है बबुआ? देखिए, हमारा 20 एकड़ जमीन है, हमको एक रेडियो और एक सेकेंड हैंड साइकिल चाहिए। भग साले, सिर्फ 20 एकड़ जमीन पे इनको रेडियो और साइकिल देने जा रहे हैं 2025 में। नमस्ते। देख रहे हैं पापा, कितने अच्छे लोग हैं, बेचारे अपाहिज को काम पर रखे हैं। भाई साहब, क्या मांग है आप लोगों की? जी ज्यादा नहीं, बस एक फॉर्च्यूनर और 25 लाख नगद। अपने लड़के को बुला दीजिए। यही तो है मेरा लड़का। अबे साले, से लंगड़े पे इतना दहेज मांग रहा है? पर भाई साहब, मेरा बेटा रेलवे में सरकारी नौकरी करता है। जीजा जी, फॉर्च्यूनर काला लेंगे कि सफेद? समझे जी, नमस्ते। समझे